बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तो कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला के फ़ज़ल से आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। व्यूअर्स, जो कल मैंने वीडियो अपलोड करी थी वो ई की थी, मतलब आई की थी। तो आज नेक्स्ट मैं आपको बताऊँगी। तो सबसे पहले मैं लाइन्स ड्रॉ कर लेती हूँ जल्दी से कि क्या क्या लाइन्स के नेम है। अब तो आप लोग को लाइन्स के नेम याद हो चुके होंगे। स्काई लाइन, मेरे साथ आप रिपीट करें, स्काई लाइन। नंबर सेकेंड, टू मिडल्स लाइन्स नेम इज़ grass lines and number fourth line name is root line। ठीक है, तो आज का जो हम लेटर पढ़ेंगे वो लेटर है जे। नाम इसका जे है, लेकिन ये कौन सा, इसका साउंड क्या है? ज। इसका क्या साउंड है? ज। और ये कौन सा हमारा लेटर है? यस, ये हमारा है रूट लेटर। आज हम रूट लेटर पढ़ेंगे। तो रूट लेटर के नीचे इस तरह से आप रूट्स बना दें। ठीक है, ये हमारा रूट लेटर हो गया है। यहाँ पे मैं मेंशन भी कर देती हूँ ताकि आपको पता हो कि आज हम लोग रूट लेटर पढ़ रहे हैं। ठीक है, ये है रूट लेटर। जे इसका नाम है और ज इसका साउंड है। ठीक है, चले मैं आपको इसकी फॉर्मेशन लिखना बताती हूँ। आइए सबसे पहले इसकी फॉर्मेशन लिख लेते हैं। ये इसका स्टार्टिंग पॉइंट है। हमेशा बच्चे को जो पॉइंट लगा होता है वहीं से आपने बताना है। जो पॉइंट लगा है वहीं से ही आप बताएंगे बच्चे को, तभी बच्चा लिख पाएगा। ठीक है, मेरे साथ रिपीट करें। डाउन लिटल कर्व, डाउन लिटल कर्व डॉट अबव, डाउन लिटल कर्व डॉट अबव, डाउन लिटल कर्व डॉट अबव। ज ज ज रूट लेटर, द नेम इज रूट लेटर। कौन सा लेटर है? रूट लेटर। जे इसका नाम है और ज इसका साउंड है। तो ये कौन सा लेटर है? रूट लेटर। व्यूअर्स, आप बच्चों को इस तरह से भी घर में डॉट लगा के दें ताकि बच्चा उसके ऊपर यूं पेंसिल फेरे, डाउन लिटल कर्व अबव डॉट। ठीक है, इस तरह से भी बच्चा करेगा तो उसको बहुत इजीली वो लिखना स्टार्ट कर देगा। ठीक है, कौन सा लेटर हमारा था? ये रूट लेटर है ये हमारा। आइए इसका मैं आपको होलो लेटर बनाना बताती हूँ कि होलो लेटर किस तरह से बनेगा। कोशिश करती हूँ बनाने की। यूँ आप पहले सीधा ले आएँ। ठीक है, फिर यहाँ से यूँ इसको मोड़ दें, ऊपर से यूँ ला के यूँ कर दें, अबव डॉट ये हो जाएगा। इसका ये डॉट लगा है, ये नंबर 2 पे होगा और ये नंबर 1 पे आएगा क्योंकि ये नीचे को आएगा। इसका स्टार्टिंग पॉइंट ये है और नीचे से ये यूँ आएगा, फिर ये यूँ आएगा। आइए इसको फिल कर लेते हैं। फिल हम उसी कलर से करेंगे जो हमारा ये लेटर है। तो हम रेड मार्कर या पेंसिल कलर से कर लेते हैं। मेरे साथ रिपीट करें। डाउन लिटल कर्व अबव डॉट, डाउन लिटल कर्व अबव डॉट। इसी तरह से आप बॉक्स बनाएं, यूँ बॉक्स बना के बच्चे को बताएं कि लेटर ज कैसे लिखना है। उसका डॉट लगा के दे बच्चे को, बच्चा खुद से लिखेगा डाउन लिटल कर्व अबव डॉट, और साथ रूट भी बच्चा खुद ही बनाएगा। और अगर चाहे तो इन तीनों लाइंस को आप फिल कर सकते हैं रेड कलर पेंसिल से। ठीक है, और बच्चे को बताएं ज ज। इसकी पिक्चर्स के साथ मैं आपको इसके साउंड का बताती हूँ, इनकी जो साउंड्स हैं वो क्या है। तो ये देखें, इसकी भी बिल्कुल वैसी फॉर्मेशन है। डाउन लिटल कर्व अबव डॉट, ज जार, ज जग, ज जीप, जार जग जीप। अब ज की आवाज़ आ रही है तो ये ज की ही बिगनिंग साउंड में जो आ रहा है वो भी ज ही की आवाज़ आ रही है, जार जग जीप। ठीक है, तो ये उम्मीद करती हूँ आपको समझ आ गई होगी। ठीक है, भी बस इसके साथ आप लोग जो मैग्नेट वाले लेटर्स हैं वो बच्चे को खुद से दें, बच्चे को लाइंस पे रखवा के दें। इस तरह बच्चा खुद उसको देखे और बताए कि ये क्या लेटर है, कौन सा लेटर है। या आप लोग पीछे मैग्नेट जैसे लगाए तो आप इसको किसी लोहे की चीज़ के साथ भी चिपका के बता सकते हैं बच्चे को कि बच्चा वो उस अल्फ़ाबेट स्टार्टिंग से सारे लगाए, यानी कि ए से लेके सारे वो साथ लिखता जाए कि ए जे तक हम जैसे ज तक पढ़ चुके हैं, ए से लेके ज तक हम पढ़ चुके हैं, तो वो बच्चा सारे उसको साथ स्टेप बाय स्टेप लगाता जाए। ठीक है, तो ये बच्चे को आप बता दें। ठीक है, और व्यूअर्स, मैंने आप लोग को जैसे ये क्रॉस और लिटल कर्व इसके की फॉर्मेशंस बताई थी। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है तो नीचे मेरी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने वो वीडियो दे दी है। आप वहाँ से देखकर उस वीडियो को देख सकते हैं और आप अपनी नॉलेज में इजाफा कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए। जाते जाते एक आज की अच्छी बात कहना चाहूँगी कि मजाक वो होता है जो बुरा ना लगे, किसी का दिल छलनी कर देना मजाक नहीं होता। तो भी बस उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आई होगी। इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।